बढ़िया। वाह, वेरी गुड, रिलैक्स। वाह, बहुत बढ़िया। वाह वाह, रिलैक्स। वाह, पहली बार में ही आपकी जो नसें खिंचाव थे वो थोड़ा कम है। आज ये सर आए हैं हमारे पास, जो कि शायद कानपुर साइड से हैं, और एक जो है सर से फीडबैक लेते हैं ट्रीटमेंट कराने के बाद इनको कैसा लग रहा है। और अभी ट्रीटमेंट जो हमने सर का हमने किया है उसके बाद हमने फीडबैक ले रहे हैं, तो सर से पूछते हैं पहली सेटिंग के बाद कैसा लग रहा है। तो सर, आपका शुभ नेम क्या है? मेरा सर नाम है रामकरण। रामकरण। आप कहाँ से हैं? मैं सर कानपुर में मतलब रहता हूँ। अच्छा अच्छा हाँ अच्छा। कानपुर में। अच्छा अच्छा अच्छा। तो आपको क्या प्रॉब्लम थी? डॉक्टर साहब, मेरी कमर में चोट लग गई थी जी। यहाँ से कमर वाली नस और पैरों की नसों में दिक्कत थी, तो मैं आपके पास इधर आया और आपने ट्रीटमेंट किया। काफ़ी अच्छा महसूस हो रहा है। पहली बार में ही आपकी जो नसें खिंचाव थे वो थोड़ा कम है। आपने जो खींचा उससे काफ़ी रिलैक्स है, करीब ठीक करीब है। 30% तो है। अभी जो है मैंने कैरोप्रैक्टिक किया है तो 30% आराम जो अभी इंस्टेंट बताया है, और 3-4 सेटिंग इसकी होती हैं तो मुझे लग रहा है ये पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। और काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम है, ऐसा नहीं है, काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम थी। जैसे पैर में रेडिएट हो रहा था दर्द, कमर L4 L5 की वजह से, और इनके जो है सीने के पीछे हल्का सा दर्द था, नेक में भी था। तो जो नेक का पेन था और ये सीने के पीछे का दर्द था, ये अभी कैसा है ये ओवरऑल? तो डॉक्टर साहब अभी है नहीं। अच्छा, अभी ये वाला नहीं है, और कमर वाला काफ़ी रिलैक्स है। अच्छा अच्छा अच्छा। काफ़ी relax। मैंने आपको कोई दवा दिया था या फिर ऐसा कोई मलहम लगाया है, खिलाया हो, जिसकी वजह से आप जो आराम बता रहे हैं, नहीं, ऐसा कुछ हो? नहीं, कोई मलहम नहीं लगाया। आपने अपने हाथों से सेटअप किया है, जो भी हो आपका। अच्छा, कुछ लोगों की भ्रांतियाँ रहती हैं कि मतलब कुछ लोग कि मतलब हाथों में ऐसे करते हैं, ऐसा कुछ नहीं होता है। क्या वास्तव में आप जो आपने वीडियो में देखा था वही मिला आपको सब कुछ ट्रीटमेंट में? देखिए, इन्होंने जो देखा वही इनको मिला। और बाकी आप जो दर्शक देख रहे हैं, इन लोगों के और भी डाउट होते हैं, क्या मतलब आते हैं हमको तो कोई समस्या होती है आने में या फिर क्लिनिक ढूंढने में, ऐसा क्या कुछ है? नहीं डॉक्टर साहब, हमने आपको फ़ोन किया, आपने हमको सही जगह बताया, हमको आने में भी कोई दिक्कत नहीं हुई। और जैसे जैसे आए आपने लोकेशन बताया, हम प्रेम से आते गए, हमको कोई दिक्कत नहीं। कोई दिक्कत नहीं हुआ है, केवल कॉल से ही आ गए। मतलब मैं तो लोगों को लोकेशन भी दे देता हूँ, सारी डिटेल देता हूँ, लोग बिना कॉल करे भी आ जाते हैं। समझ लो, ऐसा मेन रोड पे क्लिनिक है, ऑन रोड। आप कभी भी कॉल करके आप आ सकते हो, आपको कोई भी समस्या है तो, है ना। 2-4 सेटिंग में काफ़ी राहत मिल जाती है। वो डिपेंड करता है पेशेंट के ऊपर कितना समय लगेगा देख के। हर कंडीशन का समय थोड़ा थोड़ा अलग हो सकता है, तो सबका सेम नहीं हो सकता। हाँ, ये जरूर कहूँगा कि कैरोप्रैक्टिक में बहुत अमेजिंग रिजल्ट है, और मैं करता भी हूँ। अगर आपको ऐसी कोई समस्या है तो आप आइए हमारे बाबा फिजियोथेरेपी एंड कैरोप्रैक्टिक व पैरालिसिस सेंटर पे। आपको ज़रूर आपका ट्रीटमेंट होगा और बहुत अच्छी सर्विस दी जाएगी, कोई भी समस्या नहीं होगी, आपको बहुत रिलैक्स मिलेगा, ये मैं आपसे कहता हूँ। तो फ्रेंड्स, मैं ऐसे ही ट्रीटमेंट की वीडियो बनाते रहता हूँ, कैरोप्रैक्टिक, फिजियोथेरेपी, पैरालिसिस। आपका कंधा दर्द हो या जाम हो, किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम हो, तो एक बार हमारे क्लिनिक पे विजिट कीजिएगा, आपका सॉल्यूशन ज़रूर होगा। वेरी गुड, वाह, वेरी गुड, वेरी गुड। वाह वाह। यहाँ चलते हैं, इसके बाद इस पे चलते हैं, इसको एडजस्ट करते हैं, L4 L5 S1 को ट्रीट करते हैं और इनका जो है एडजस्टमेंट कर देते हैं। फुल बॉडी रिलैक्स होगी, आपकी मसल्स रिलैक्स होंगी, इससे जो भी आपके दर्द होगा वो ख़त्म हो जाएगा। डॉक्टर साहब सही लग रहा है। बहुत अच्छा। हाँ डॉक्टर साहब, अच्छा मतलब ये जो जकड़न थी ना, हाँ, वो डॉक्टर साहब कुछ बहुत कम लग रही है, मतलब जकड़न उतनी लग नहीं रही। ठीक है, मैं अभी और करता हूँ। ये है ISTM थेरेपी, पूरी स्पाइन एक बार में कवर अप हो जाएगी। ये बीच में जगह छूट जाती है क्योंकि जो स्पाइनस प्रोसेस होते हैं हमारे वर्टिब्री के, ये इनको जो है टच नहीं करता है इसमें। अगर हमें टच नहीं करना है तो हम उस हिसाब से टारगेट करते हैं, और केवल हमको यही जगह को स्पाइन के जो है स्पाइनस प्रोसेस को जो हमारे टच करना है, तो इसको इस टाइप से
घुमा लेते हैं। झुकने में भी दर्द नहीं हो रहा है हाँ जी। और जो जकड़न थी वो भी बहुत काफ़ी बेहतर है। जी जी, बहुत बेहतर ये है। जो आपके यहाँ पर भी जकड़न थी पीछे स्पाइन में, अभी ये कैसा लग रहा है? एक बार झुक के देखिएगा। अभी नहीं है डॉक्टर साहब। जी जी जी, बिल्कुल भी नहीं है। कहीं भी आप टर्न होके देखिएगा, जैसा भी आपको कहीं भी लग रहा हो ना, मैं अभी भी ट्रीट करूंगा आपको। नहीं डॉक्टर साहब, अभी नहीं लग रहा। नहीं लग। तो वीडियो एंड स्क्रीन कार्ड पे जो आ रही हैं और जो आई बटन पे आ रही है, इनको जरूर देख लेना। मिलता हूँ मैं किसी अन्य वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय।